चलो भाई चलो चलो, फोटो वोटो के बाद अपना नेक्स्ट चलते वीडियो बनाएंगे हम। यहाँ से निकल रहे हैं अभी पहाड़ों से। भाई मन भी नहीं कर रहा है यार जाने का, मतलब ऐसा मन कर रहा है चलाते रहो लगातार। ये देखो गियर्स, चप्पल में, चप्पल में। हो तुम जो कह दो तो चांद तारों को छोड़ लाऊंगा मैं, इन हवाओं को इन घटाओं को। कैसा मंजर, आंखों में कैसा एहसास है। मैं इसके पीछे कैसे आ जाता हूँ भाई यार। तू भाई हट जा यार, तेरे से नहीं हो रहा भाई लीन। तू सामने आके ब्रेक मार दे रहा है। दुनिया से तुझे चुरा लूं, तुझसे आंखें चार कर लूं, इतना बेकरार हूँ मैं, खुद को बेकरार कर लूं। मेरी धड़कनों को समझो, तुम भी मुझसे प्यार कर लो। क्या गाने की भद पीटी है भाई। ये नंबर रखे भाई। ओ भाई भयंकर भाई, भाई खतरनाक लीन हो रही है। ये देखो नजारे। पपीज, हेलो पपीज। हम पहुंच गए हैं गाइस अपने होटल। सनराइज व्यू। अभी वो शायद वीडियो के लिए बोल रहे थे, एक बार रुके रहना यहीं पे। देखो गाइस, हमने इतना इतना टायर छोड़ा है, बस इतना घिस दिया। साइड में खिलाने के लिए रुकी है। अरे कुत्ता पकड़। अरे कैमरामैन करो भाई, पोज दे दो, लगाओ भाई। यहाँ हमारा एक थोड़ा वीडियो फोटो शूट होगा, ये रिजॉर्ट की साइड से होगा। अभी तो थोड़ा एक एक करके जाना है। चलो भाई। हेलो गाइस, हम वापस आ चुके हैं गाइस, बैक टू होम। नहीं भैया, चेंज ही कराना पड़ेगा, ऐसे नहीं मजा आएगा। पर आपने तो लगवाया ना। हाँ और जो मैंने जितनी भी नॉर्मल R15 चलाएंगे ना, मुझे अभी तक इसको बेस्ट साउंड नहीं किया। नहीं, बेस्ट तो इसकी भी थी पर वो। आपने तो वो रखा ना बेस्ट। नहीं, तब स्टॉक में बेस्ट थी। ये M वाली से भी ज्यादा अच्छी है, पता है? कौन सी?
M40 सीरीज ज्यादा अच्छी है। इन्हें अच्छा मतलब रिफाइन है काफी। अब देखो मुझे चला के देखनी है, ये बताओ देगा कौन? चला लो। एग्जॉस्ट वाली या विदाउट एग्जॉस्ट वाली है बताओ। हाँ तो करो, कोई भी चलाओ। भी नहीं, तुमने ज्यादा गंदी करी, तो लाइट वेट कितनी है ये? बहुत ज्यादा, इसलिए तो हमने पूरी लेटा रखी है। तो लिट जाती है। इसको क्या इतना ऐसे ही बीच में रहेगा? स्टॉक, तुम तो बहुत छोटे लग रहे इस पे। ओके बाय बाय, लीन कर गया ना। चलो मुर्गा खरगोश पकड़ते हैं। ये गाजर ले रहा है। मेरा वाला कहाँ है? ये मम्मी आ गई है, जल्दी आ जाओ। छोड़ दो। जीटी ये आ गई है जीटी। चलो यहीं पे करता हूँ, यहीं पे कर दो भाई। तगड़ा है भाई। बस मेरे चीते। अभी कंटेंट निकालने दो हमें। अरे तो कल वाला ही तो है ना। बने रहना गाइस, आपका एंजॉयमेंट हमारा कर्तव्य। एक और हमारे आ गए हैं टेस्ट ड्राइव लेके। व्हाट्स योर एक्सपीरियंस, शेयर योर एक्सपीरियंस अबाउट दिस बाइक। अबाउट दिस बाइक, हाँ जी, दिस बाइक तो मुझे तो बहुत अच्छी लगी। लाइट वेट है। बहुत लाइट वेट है, इसमें ऐसे उठा के हाथ से उठा सकता हूँ इसको। हाँ बढ़िया है, ऐसे लीन करने में ना ऐसे कॉन्फिडेंस मैं अब है कि मैं लीन क्यों नहीं, मतलब मुझे तो पता है मैं लीन क्यों नहीं कर पा रहा, क्योंकि ऑब्वियसली वो एडवेंचर बाइक है और वो बैठी हुई है और पीछे वो वो हैवी है, 200 किलो की है। बट पास भाई मेरे तो बहुत मजा आया। मस्त है ना। हाँ आपने यार क्या करा है सिलेंसर के अलावा और कुछ हाँ और करा सेम ही तो है, है? सेम बाइक है बिल्कुल। स्टॉक गाइस, स्टॉक LS2 का सही यूज। हाँ उड़ गई थी। ये यहाँ पे होगा हमारा टी, हाई टी। फटाक से सबको आने दो, उसके बाद ये हाई टी टाइम हो गया है अभी। तेरी तो डाइट चल रही है, तो मेरे साथ 2 बंदे उनकी नहीं चल रही है बस। इसमें भी डालना। अबे उधर भी है, क्यों टेंशन, क्या बात कर रहे हैं भाई? कॉफी है ना? कॉफी ले लो कॉफी है। भैया दे दो गोले दिनार आरिया पार नारा दे दिल ते जट दी मार। तो गाइस हम जीत गए हैं, हमने ना हरा दिया है, हरा दिया गाइस, हरा दिया है। मैन ऑफ द मैच 2 छक्के। वेलकम भैया, कॉफी ले लो। बस आप लो। वेलकम भैया। अच्छा भैया, वेलकम वेलकम। देहरादून तो जाना होता ही रहता हमारा यार। कभी आओ तो आप अच्छा सब लोग हैं भाई, हमें फर्क ही नहीं पड़ता। 6 आर थोड़ी 6 आर थोड़ी है लास्ट भाई। वही अभी यहाँ पे चल रहा है कम एक स्पॉन्सर शूट। हमारी सारी बाइक्स यहाँ लगी हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 और भी हैं। 3 बाइक शायद और 3 से 4 और उधर ही खड़ी हुई हैं। हेलो हेलो वाटर प्लीज हेल्प मी। हो गए अब की बाइक के टैपेट हो गए लूज। ये बोल रहा है उसके बाद हम लोग अबे मैंने क्या आप वो दिख नहीं रहा है भाई। मैं ड्रोन शूट भाई छोटे या ये पूरी फैमिली स्पॉन्सर्स हैं लोन रेंजर इंडिया, breathe.in, एरोस्टार हेलमेट्स एंड ऑटो हीलर जो पॉलिश बनाते हैं। भाई का ही हाथ है, तो शिवांग भाई के लिए जोरदार तालियां।
सेकेंडली मैं एक बार थैंक्स करना चाहूँगा सन रिवर रिजॉर्ट वालों का, उन्होंने बहुत अच्छी हॉस्पिटैलिटी दी हमें, एक बार उनके लिए भी तालियां। खाना बहुत अमेजिंग था। एम्बुलेंस बुला दो भाई। एक हो गया ड्रॉ। एक, 2, 3, भारत नीचे सर, 4, 5, 9, 10। भागो। ये जीत गया भाई। ये काम शुभम जीता। स्लो वाले आउट हो जाएंगे भाई। जीत भाई साइड नीचे। 10 भागो। जीत गया मानो। देख बड़े आरामी है यार। और बड़े आरामी है भाई। यहाँ बड़े पर आरामी गिराया मुझे यार, जानबूझ के गिराया, जानबूझ के गिराया। 6R और 4R का एक्सीडेंट हो गया। क्रैश हो गया। सार्थक जी आपका सर्टिफिकेट, आपने राइड ज्वाइन करी, बहुत अच्छा लगा। और एक ये है प्रथम लुब्रिकेंट की तरफ से चेन ल्यूब मैपल का, और एक ठीक है जी। हेलो हाथ में ला लो भाई यार, ये तो बड़ा सही कॉन्सेप्ट है। 2% की आपका सर्टिफिकेट। तो मानस दिस इज योर सर्टिफिकेट। और ये भाई तो बहुत ऊंची है। शुभम दुबे के लिए एक सर्टिफिकेट। और दूसरा है सेफ्टी प्लस टूल्स। तो इसमें ये क्या है? इसमें आपको मिलता है प्लास। ये प्लास हो गया, ठीक है। प्रोटेक्शन के लिए एक्स हो गई, ठीक है। ठोकने के लिए हैमर हो गया। बाकी इसमें आपको एक ये मिलता है कटर, ये भी प्रोटेक्शन के लिए यूज कर सकते हो आप। जिगजैग। हाँ, और ये एक टूल और है बस। या इमरजेंसी में यूज कर सकते हाँ, हैं। इमरजेंसी में कर सकते हो। इसको अगर लॉक करना हो आपको तो इसे हमने सिंपली इसको नीचे करा, ऐसे करा और छोड़ दिया तो ये लॉक हो गया। इसे हमेशा अपनी बाइक पे और रखना ये भी भाई। साथ में इसके फ्री आते हैं। इसका कवर है। और ये एल की है, एलन की। इसमें हर नंबर है 1.5, 2, 2.5, 3, 4, 5, 6, 7, 8। चलो बस जी। मस्त चीज़ है, मस्त। यू हैव टू कैरी दिस। डिनर टाइम। जो बड़ी थी उसकी शादी हुई थी, मैं उससे छोटी थी, तो हम ऑफिस में मिले थे। तो ऐसा कुछ भी नहीं था। फर्स्ट हमारा जो ऑफिस था वो